दोस्तों वीडियो बहुत काम की है, वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। ये हमारे पास कैप्सूल मौजूद है। इसका उपयोग हम सर्दी व खांसी में करते हैं। और इसका प्रयोग कैसा किया जाता है, इसका प्रयोग हम गर्म पानी में डाल करके इसको कैप्सूल्स को वफ़ारा लेते हैं, जिससे सर्दी और खांसी में तुरंत राहत मिल जाता है। इसके एक पत्ते की कीमत है 60 रुपये और ये 5 इंग्रेडिएंट से मिलकर बना हुआ है। इसका शॉर्ट नेम है स्मार्ट ब्रीथ। और दोस्तों इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं, जैसे कि झुनझुनाहट हो सकती है और जी मतलाना व उल्टी जैसी समस्या हो सकती हैं। ठीक है।